કેન્દ્રીય માર્ગ અને પરિવહન મંત્રી નીતિન ગડકરી હંમેશા પોતાના નિવેદનોના કારણે ચર્ચામાં રહે છે નાગપુરમાં એક કાર્યક્રમ દરમિયાન તેમણે કહ્યું કે જે કરશે જાતિની વાત તેને મારી જોરથી લાત ગડકરીએ એક લઘુમતી સંસ્થાના દીક્ષાંત સમારોહમાં કહ્યું કે હું જાહેરમાં ધર્મ અને જાતિ વિશે વાત કરતો નથી સૌથી ઉપર સમાજ સેવા આવે છે હું ચૂંટણી હારી જાઉં કે મંત્રીપદ ગુમાવી દઉં હું આ સિદ્ધાંતો પર અડગ રહીશ કે જો મને મંત્રીપદ નહીં મળે તો હું મરી નહીં જાઉં आज डॉक्टर अब्दुल कलाम साहब जब न्यूक्लियर साइंटिस्ट बने हैं और उन्होंने ऐसा काम किया कि आज डॉक्टर कलाम साहब का नाम हमारे देश में नहीं विश्व में सबके पास पहुंचा है और इसलिए मैं एक बात पर विश्वास रखता हूं कि कोई भी व्यक्ति उसकी जात पंथ धर्म भाषा और सेक्स से बड़ा नहीं होता उसके गुणों से बड़ा होता है और इसलिए हम जात पंथ धर्म भाषा और सेक्स के आधार पर किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं करें मैं तो राजनीति में हूं यहां तो बहुत बातें चलती है तो मैंने कहा नहीं, जो मैं मेरे हिसाब से चलूंगा जिसको देना होट देगा नहीं देगा वो नहीं देगा बहुत जाति वाले लोग मुझे मिलने के लिए आते हैं तो मैंने उनको सबको मिलकर पचास हजार लोगों में कह दिया जो करेगा जात की बात उसको कसके मारूंगा लात <laughs> तो मुझे मेरे मित्रों ने कहा कि यह कह कहकर तुमने बड़ा नुकसान किया है जो होगा सो होगा अगर चुनाव जीतता नहीं तो आदमी मरता थोड़ी है मंत्री नहीं हुआ तो पर मैं अपने उसूलों के साथ इस पर कायम रहूंगा और व्यक्तिगत जीवन में उसका आचरण करूंगा